हाँ ठीक है, कंटिन्यू करिए धन्यवाद, बहुत बहुत प्लीज। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। ओके हाँ सो आई एम गोइंग टू हाईलाइट व्हाट इज द सोशल इम्प्लीकेशन ऑफ सम्यक दर्शन एज द टाइम इज वेरी लेस सो आई एम नॉट गोइंग टू इन डिटेल बट द फर्स्ट इज निसंकिता डाउटलेसनेस निष्कांक्षिता डिजायरलेसनेस सो दीज टू लिम्स ऑफ सम्यक दर्शन फर्स्ट आई एम गोइंग टू डिस्कस इट्स सोशल इम्प्लीकेशन द फर्स्ट वर्चू बींग डाउटलेसनेस दैट इज firm belief in one's adopted path is the basic milestone for success unwavering faith only can work like miracle in facing the incoming business challenges while pursuing towards the aimed organizational goal the second virtue of right perspective is restrained in the realm of desires it is common tendency that people are swayed by attractive advertisements and purchase accordingly unnecessary things But a manager with the right perspective succeeds in maintaining one's quality of industrial product without being influenced by market price हाँ and सर, low quality हाँ सर, other हेलो, ठीक है, थैंक यू। The third virtue is firm belief in the means adopted for proceeding towards the goal. It's a kind of commitment towards the adopted spiritual progress at the individual level and organizational progress at social level. Many big businessmen face tremendous loss in turnover due to their non-belief in the means adopted by them. The whatever means we adopt in developing our business, if we don't have the firm belief in that means, then we cannot get success in that field. So the firm belief in the adopted means is very essential to attain success in any field of life. The fourth virtue is freedom from delusive notions. One must have respect for one's basic belief system, but at the same time, awareness is essential so that one is not dragged down the wrong path. In any organization, if the individuals are visionaries and are free from the pressures of narrow traditionalism and possess open-mindedness in adopting innovative technological tools, management tips, value management, etc., undoubtedly they will excel in these respective fields. The rest of the four limbs have wider organizational relevance. Although the four, Nisankhya, Nikankhya, Nividikicha, Amudditti, these four limbs of Samyak Darshan has personal come social relevance, but the rest of the four, Upabhuhan, Upabringan, Amudrishti, etc., they have the mere social relevance. Upagun means gradual development of virtues. The fragrance of good conduct always spreads in the environment wherein the man of virtues breathes. Any successful leader provides sufficient motivation to his subordinates and encourages him by raising the position and salary and commendation of the mysterious, meritorious work in the meetings. This healthy tool, if employed in any religious political, economical, social, and business organization will surely yield tremendous result. Means whatever in any organization, in any group, if we just encourage any good quality of a particular employer or manager, then through that encouragement, they not only progress personally, they help in the progress of the business also. Business organic. The sixth limb of Samyak Darshan is really challenging virtue. In this context, the relevance of Kalyan Mitra, who resets Thiri Karan, who resets the oscillating mind of the victim by inspiring Sutra of Agamasa scriptures. Various scriptural illustrations are quoted like the role of Rajimati as a guide in spiritual life of Pratnemi, guidance of Nagala lady in her husband's spiritual life, and Brahmi and Sundari, they inspired Bahubali to get down from the ego. So all these emphasize the importance of guidance of enlightened personalities in all walks of life. In present scenario also, the career counseling is one such example of guiding the youngsters in selecting the line of profession according to one's qualification. It is another side of the picture that people do misguide the young chaps in many cases. In my humble opinion, guidance is needed at every step of life
so that no external circumstance can overrule. Moreover, the present scenario of society can be changed if the corrupt politicians, officers, smugglers, terrorists are guided by the enlightened moral directors. So Prabhavana is nothing but the propagation of moral values in the present language of building up a moral society. This functions in yielding double profit both the speaker and the listener point of view. As the speaker stops the inflow of karmas by delivering the spiritual lecture and purifies the self through preaching scriptures, scriptural knowledge, the hearer by molding one's own attitude and the lifestyle creates a harmonious society. Further, it is suggested that whether or not any member of the order is interested in spreading Jain teachings, one shouldn't degrade its prestige by indulging in moral acts. Likewise, the goodwill of any organization depends upon the conduct of each member. It is operational efficiency and standard quality production maintained by the workers that boosts not only the turnover of the organization, but also establishes rapport of the manager in the society. So the goodwill in the society of particular any organization, any business corporate, it depends basically on the goodwill of that organization. If all the members help in spreading, in advertising, in sales of that particular business, then the turnover of the business will be naturally increased. Om Aram. So these are the two points which I have highlighted, the social implication of metaphysical doctrines, and that I have developed, and the acceptance of karma theory. In this context, I wanted to highlight the relevance of social relevance of karma theory. And in the spiritual context, I have highlighted the eight limbs of Samyak Darshan, how these eight limbs are socially relevant in the upliftment and overall success in any corporate sector, in any business field, in any organization field. Om Aram. The rest of the other concepts I think in other lectures. Om Aram. For giving me this opportunity to share my answers. मतलब ये सभी चीजों को ले लिया कि सातों तत्वों का भी वर्णन कर लिया और उसका ये सोशल इम्प्लीकेशंस क्या हो सकते हैं. उसके बाद में आपने सम्यक दर्शन के जो आठ अंग हैं उनको भी आपने ले लिया और उसको किस तरह से हम ट्रांसलेट कर सकते हैं सोशली, तो बहुत ही अच्छी तरीके से आपने समझाया. तो एक तो सबसे पहले ये जसंत भाई जी मोदी हैं, उनका रिक्वेस्ट है कि आप अपना प्रेजेंटेशन शेयर करें. वो यूएसए से मोदी साहब, तो एक आप शेयर कर देंगे तो सबको लाभ होगा. ये श्री जसवंत भाई जी मोदी यूएसए से. ओके हाँ, तो ऐसा है कि सबको ही कर दीजिए, अगर कर सकती हैं तो पूर्वी जी डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे. हाँ, रिकॉर्डिंग बीच में ब्रेक हो गई. हाँ ओके ओके. हाँ अच्छा, दूसरा एक ये है कि दो, एक तो एलसीजन साहब ने हाथ रेस किया हुआ है और ज्ञानचंद जी साहब भी कुछ पूछना चाह रहे हैं, तो पहले एलसीजन साहब को ले लेते हैं और बीच में मतलब बाकी और लोगों को भी लेंगे. इंदरचंद जी भी, दुधेरिया साहब भी अभी जुड़े हुए हैं, सबों को हम पूछेंगे. तो एलसीजन साहब बोलिए साहब. ओके थैंक यू सर, थैंक यू, धन्यवाद आपको. समणी जी ने बहुत ही अच्छे से अपना जो वार्ता दी है बहुत ही उपयोगी है, बहुत अच्छी है. उसमें केवल मुझे भाई साहब आवाज आ रही है? आ रही है, आ रही है. ये क्या है, उसमें एक ही दो चीजें मुझे पूछना थी. एक तो समणी जी ने कहा कि जिस समय कर्मों की निर्जरा होती है तो आत्मा बलवान हो जाती है और कर्म निर्बल हो जाते हैं, तो ये दोनों में सामंजस्य कुछ. आत्मा तो कभी भी ना निर्बल होती है ना सबल होती है. कर्म जरूर अपने उसकी कर्मों की निर्जरा होती है, वो निर्बल होते हैं, उनका उनकी शक्ति कम हो जाती है कर्मों की. बाकी आत्मा का तेज, आत्मा की शक्ति तो हमेशा वैसी ही रहती है उसमें से. हालांकि कर्मों का जो निरोध हो जाएगा उसमें से कुछ कर्म निकल जाएंगे, तो कर्मों की उसमें
कर्मों का उसमें जो संबंध है वो जरूर कम हो जाएगा, बाकी आत्मा का उसमें तेज कम नहीं होता। दूसरा मैं ये सोच रहा था, इसका उत्तर देना चाहूंगी। एक बात और समझे जी, एक बात और मुझे बहुत आवश्यक आपसे बात करना है कि आपने सम्यक दर्शन वगैरह की तो बहुत अच्छी अच्छी बातें कही है, लेकिन जब सात तत्वों की बात करते हैं हम, तो आश्रव जो है कर्मों का आश्रव वो रोकने के बारे में विस्तार से अगर चर्चा की जाती, जैसे संवर के साधन हैं कि व्रत समिति धर्म अनुप्रेक्षा परिचय जाए और चारित्र, ये तो ये संवर जब तक नहीं आएगा तो आश्रव नहीं रोकेंगे। इसलिए कर्मों का जब भी हम कर्मों की बात करें, संवर का सबसे बहुत बड़ा महत्व है, संवर के बिना कर्मों का आश्रव रुकेगा ही नहीं। इसलिए उस पर अगर आपने ज्यादा स्ट्रेस किया होता तो मेरे ख्याल में ज्यादा अच्छा होता। बाकी आपका प्रवचन, आपका आपकी वार्ता बहुत अच्छी थी, आप मेरी बात को अन्यथा नहीं लेंगे, आपसे एक क्षमा याचना, क्षमा याचना। अब मैं उत्तर देना चाहूंगी। आपने कहा कर्म बलवान आत्मा, तो मैंने इसको ना अनेकांत दृष्टि से एक्सप्रेस किया। दो प्रकार के कर्म है, दलित कर्म और निकाचित कर्म। जो निकाचित कर्म है, निकाचित कर्म भोगने में जो कर्म है, जो आत्मा है उसके सामने वो बलहीन है, उसको एज इट इज भोगना पड़ेगा, उसमें कोई चेंज नहीं कर सकता है। लेकिन जो दलित कर्म है उसको चेंज कर सकता है, तो उस समय आत्मा बलवान है, कर्म निर्बल है। अच्छा, तो मैं उस कॉन्टेक्स्ट में मैंने बताया था। निकाचित कर्म का रेशियो तो 100% में 5% है, तो हम निकाचित कर्म के आधार पर ये नहीं कह सकते हैं कि हम अपने कर्मों को बदल नहीं सकते। जो दलित कर्म का 95% का बड़ा रेशियो है, हम उसको चेंज कर सकते हैं। इसलिए हियर प्लेस द सिग्निफिकेंस रिलेवेंस ऑफ कर्म थ्योरी इन आवर डे टू डे लाइफ दैट वी कैन चेंज आवर कर्मास बाय संक्रमण, उदीर्णा, उद्वर्तन, अपवर्तन एक्सेट्रा। दूसरी बात, आपने जो बात संवर की बोली है, एक्चुअली जो मेरा सोशल इम्प्लीकेशन ऑफ एथिकल डॉक्ट्रिन्स है उसमें मैं इसके बारे में डिटेल से चर्चा करूंगी। कि एथिकल डॉक्ट्रिन्स में जो 2 लेवल्स ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट है, अनुव्रत और महाव्रत, उस संदर्भ में, महाव्रत के संदर्भ में मैं 5 समिति, 3 गुप्ती, 5 महाव्रत, संवर आदि के बारे में इनका समाज में क्या प्रासंगिकता है, इवन महाव्रतों की, 5 समिति की, 3 गुप्ती की समाज में क्या प्रासंगिकता है, जब मैं सोशल इम्प्लीकेशन ऑफ जैन एथिकल डॉक्ट्रिन्स डिस्कस करूंगी, अनिल जी को बताना चाहूंगी कि अगर आपका कभी भी टाइम परमिट करे तो आगे इस कॉन्सेप्ट को और कंटिन्यू कर सकते जो रह गया। या बिल्कुल बिल्कुल। वैसे ये बहुत अच्छी है, आपने जो 10 करण की अपने व्याख्या आती है बहुत सुंदर ढंग से आपने उसको भी एक्सप्लेन किया कि हम कर्मों को संक्रमण, उत्कर्षण, अपकर्षण, उदीर्ण, ये सब कर्म परिवर्तन के ही सिद्धांत हैं। और जहाँ तक निकाचित कर्म की भी बात है, ये प्रथमान योग में तो यहाँ तक आता है कि कुछ हद तक निकाचित कर्मों को भी रोका जा सकता है। तो बॉटम लाइन ये है कि अपने एफर्ट्स कभी भी रोकने नहीं चाहिए, ये सोच के कि ये हमारे निकाचित कर्म है, हम इनका कुछ नहीं कर सकते। हम नहीं जानते कि वो निकाचित है या नहीं, अपना पोषण करते रहना चाहिए। आपने अपना वो मैसेज दिया था, माइक अनम्यूट कर लीजिए साहब, अनम्यूट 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 कर लीजिए ज्ञानचंद जी साहब। हाँ, समनी जी को प्रणाम। वैसे एलसी जैन साहब ने मेरा प्रश्न पूछ लिया है। ऐसा है समनी जी, आपने जो आश्रव निद्रा की जो बात करी है बहुत अच्छी बात करी है, लेकिन देखिए मेरे विचार से आत्मा सिंपली कैरियर है और कर्म के डोमिनेंस करेक्टर, रिसेसिव करेक्टर, वीक करेक्टर, स्ट्रॉन्ग करेक्टर, दैट प्रॉपर्टी लाइज विद द कर्मा। अगर कर्मा स्ट्रॉन्ग होता है, ज्यादा अटैचमेंट होता है, तो आपने देखा होगा कि कुछ प्राणियों के हजार जन्म लेने के बाद भी जो है उनको ज्ञान प्राप्त नहीं होता और किसी को जो है एक सिटिंग में तीर्थंकर वगैरह को हो जाता है। तो आत्मा सिर्फ कैरियर का काम करती है, वो भी संसारी आत्मा। आत्मा की हम जब बात करते हैं तो वी शुड स्पेसिफाई
ये वर्ल्डली सोल है या संसारी आत्मा है या प्योर सोल है। तो वी शुड नॉट टॉक अबाउट द प्योर सोल। प्योर सोल में तो कोई कर्म होता ही नहीं, इसलिए उसके कोई विवेचन हम कर ही नहीं सकते। तो संसारी सोल की हमें विवेचना करनी है। संसारी सोल इज जस्ट अ कैरियर, वो कर्मों को कैरी करती है। कर्म में भी स्ट्रॉन्ग, कर्म में भी रिसेसिव, कर्म में भी डोमिनेंट और वीक हो सकता है। दैट डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ कर्म एंड देन उसकी बाइंडनेस एक्सप्रेशन एंड अटैचमेंट, किस तरह से अटैच हो रहा है आत्मा से, कितने से एक्सप्रेस कर रहा है। इस आयोनाइजेशन जो है, जो संवेदना है, आत्मा इज सिंपली अ कैरियर, वो कैरियर करके बाद में न्यूरो एंडोक्राइन ग्लैंड्स को जो है मैसेज जाता है और उसे सारे। ये मेरा सबमिशन था और प्रश्न और एलसी जैन का जीसी जैन का प्रश्न वही है, सिर्फ क्लेरिफिकेशन का। थैंक यू सर, थैंक यू। और किसी को भी अगर कोई और किसी को कुछ पूछना है तो अपना हाथ रेज कर सकते हैं। ये अभी एक तो समणी जी रिक्वेस्ट ही है चैट बॉक्स में, ये जसवंत जी मोदी साहब ने अपना वो मेल आईडी दिया है, वो jmmodi@hotmail.com। तो एक तो उनको आप साथ अपना प्रेजेंटेशन भेज दीजिए, एक रिक्वेस्ट ये है। और बाकी के जो जुड़े हुए हैं लोग, उनमें से किसी को कुछ शंका है या कुछ डिस्कशन करना चाहते हैं तो अभी अपने पास में समय है। तो यूएसए से कमला धोका जी जुड़े हुए हैं, तो उनको कुछ कहना है। जसवंत भाई शाह हैं, जीवराज जी साहब हैं और सब लोग हैं, भरत जी टोलिया साहब हैं। हाँ बोलिए धोका सर जी। मुझे कुछ नहीं कहना, जय जिन्हें मैं सुन रही थी। थैंक यू, थैंक यू। रमेश भाई आप कुछ कहना चाहेंगे? रमेश जी जैन माइक जय जिन्हें, जय जिन्हें। मैं ये कहूंगा, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं ये कहूंगा आपने जो सम्यक दर्शन के 8 अंगों का और किसी बिजनेस में, किसी इंडस्ट्री में उपयोग करने के लिए उन 8 अंगों का प्रयोग का जो कॉन्सेप्ट दिया है, बहुत ही सुंदर है। और ये न सिर्फ बिजनेस में बल्कि अन्य चीजों में भी उसको लागू किया जाए तो बहुत सुंदर है। बहुत ही सुंदर तरीके से आपने 8 अंगों का प्रयोग करते हुए और उसका उपयोगिता बिजनेस में भी लगाने का जो कॉन्सेप्ट दिया, बहुत सुंदर। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू। और जसवंत भाई जी शाह, जसवंत भाई एक्चुअली स्टेज आता है, प्रोफेसर केसी सोगानी है, उन्होंने मुझे गाइड किया कि सम्यक दर्शन के जो 8 अंग है इनकी भी सामाजिक उपयोगिता है। फिर मैंने बहुत मेहनत किया है और क्योंकि इसके बारे में कोई मैटर नहीं मिल रहा था तो मेरा जब ये आर्टिकल मैंने लिखा, सोशल सिग्निफिकेंस ऑफ 8 लिम्स ऑफ सम्यक दर्शन, जैसे ही आर्टिकल एक पत्रिका में मैंने दिया श्रमण में, लेकिन वो 5 पत्रिका में अपने आप उन लोगों ने छाप दिया जी, बहुत सुंदर। 3-4 बुक्स में भी ये छप चुका है, बहुत बढ़िया। और इसका डिटेल से मैंने चर्चा नहीं की क्योंकि शॉर्टेज ऑफ टाइम था, नहीं तो इसका एक इंडिपेंडेंट लेक्चर ही रख सकते हैं। नहीं बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। पोखरणा साहब, हाँ जी बोलिए साहब। अनिल जी मैं कुछ कहना चाह रहा था। बिल्कुल साहब, जरूर बोलिए। हाँ बताइए साहब। समणी जी आपने सम्यक दर्शन का जो सामाजिक परिवेश में जो बात की है वो कुछ नई लग रही है मुझे। ट्रेडिशनली तो हम सम्यक दर्शन को मोक्ष मार्ग से ही कनेक्ट करते हैं, वो स्पिरिचुअल कंसेप्ट है और वो स्पिरिचुअल कंसेप्ट में ही सम्यक दर्शन को हम अप्लाई करते हैं, लेकिन उसका सामाजिक परिवेश में अप्लाई करना ये मैं पहली बार सुन रहा हूँ। एक्चुअली मैंने पहले कभी नहीं सुना। एक्चुअली एक नॉवल थिंकिंग है एक्चुअली इसके। जब मैं एक्चुअली आई एम स्टूडेंट ऑफ मैनेजमेंट, बिजनेस मैनेजमेंट, मेरा कॉमर्स से मेरा बैकग्राउंड है, तो कॉमर्स अकाउंटेंसी ऑडिटिंग इकोनॉमिक्स वगैरह, तो आई नो वेरी मच वेरी वेल अबाउट द मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स एंड ऑल, एंड इन एनी सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन व्हाट ऑल द बेसिक
called rules like planning, direction, etc. Like, you know, in all these things are needed. So on the basis of those management principles, I just try to apply these eight limbs of Samyak Darshan. So it was fit in that context. So I tried my best. So actually, it is only spiritual concept. Samyak Darshan is only personal spiritual concept. But I just tried from my side to highlight its social significance from the what you call wide perspective. Samiji, ek prashn uthta hai, jo spiritual concept hai. और उसको हम सांसारिक कार्यों में या सांसारिक एक्टिविटीज के लिए अप्लाई करते हैं तो क्या हम उस प्रिंसिपल को डाइल्यूट नहीं कर रहे हैं? नहीं, देखिए इस संदर्भ में मैं एक बात बोलना चाहती हूँ। जितने भी जैन दर्शन के सिद्धांत है वो सारे सिद्धांत कहीं भी भगवान महावीर ने नहीं कहा कि अहिंसा पर्यावरण शुद्ध होगा, लेकिन आज हम अप्लाई कर रहे हैं अपरिग्रह से आर्थिक विषमता दूर होगी, ये भगवान महावीर ने नहीं कहा। अनेकांत से आज की जो तलाक की समस्या है या कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन है ये सब हो सकता है, ये किसी ने भी नहीं बताया। लेकिन वी आर ट्राइंग टू अप्लाई इट हाउ द जैन प्रिंसिपल्स कैन बी हेल्प यूज्ड इन एड्रेसिंग द प्रेजेंट बर्निंग सोशल प्रॉब्लम्स। सो इवन इन द मैनेजमेंट व्हाट यू कॉल सक्सेस आल्सो we can apply many concepts, many principles of Jain canonical literature. Not only Samyak Darshan, there are many like many what you call principles of time management is there. Kale kalam samayare, khanam janai pandi, samayam goyam ma pamaye. So there are lots of management, time management tips, life management tips in the spiritual canons. They are scattered here and there. The person who is very eager, very much dedicated towards reading and deeply understanding the concept of Jain canonical literature, they can apply, because this is the need of the present hour. Because theory has been explained, commentaries has been written a lot on Jain canonical literature, but nobody has yet attempted. Now, although we are very much hopeful that many persons are trying to highlight the applied philosophy of Jain principles, and I'm also basically work, I think, always think how we can apply Jain principles in our day-to-day life, and how Jain principles can solve the present day-to-day problem, whether it is concept of human rights, whether it is concept of human solidarity, whether it is the concept of environmental pollution, environmental protection. In all these fields, I think not even a single concept of Jain philosophy is bereft of significance. It is my firm belief. If we apply, if we deeply ponder upon, I am not at all diluting the concept which was expressed by Mahavira. I am just trying to express in the present language. That's all. Smriti ji, wo vrat ki baat to theek aap jo keh rahi hain, wo anuvrat ki baat hai. तो उसमें तो सोशल इम्प्लिकेशंस हैं, मैनेजमेंट में इम्प्लिकेशंस हैं और एनवायरनमेंट इम्प्लिकेशंस हैं, वो सारे हैं। तो व्रतों की बात तो ठीक है, लेकिन जब हम सम्यक दर्शन की बात करते हैं तो ये केवल आत्मा के लिए कहा गया है, शरीर के लिए नहीं। जबकि मैनेजमेंट है, एनवायरमेंटल इश्यूज हैं, जो सोशल इश्यूज हैं, उनका संबंध शरीर से ज्यादा है, आत्मा से कम है। नहीं नहीं, आपकी बात में एकदम क्लियरली, Samyak Darshan is purely related with the pure soul, okay? जब आत्मा के चार घनकाति कर्म और अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ मिथ्यात्व मोनी मिष्ट मोनी सम्यक्त मोनी, इन सात प्रकृतियों का क्षय क्षयोपशम होता है, तब शायक शायोपशमिक उपशमिक सम्यक्त प्राप्त होता है। That I agree. But I have discussed not Samyak Darshan, I have discussed the limbs of Samyak Darshan. निसंख्य निकंख्य निविदिक्षा अमूर्तिथि वो थ्री करने वच्छल पभावने अठ, ये जो आठ सम्यक दर्शन के अंग है उनको मैंने सोसाइटी पे अप्लाई किया, नॉट सम्यक दर्शन। डू यू फॉलो? एक्चुअली ये फेमस नहीं है, ये प्रतिक्रमण में आता है,
इतना चिंतन नहीं किया है, इसलिए आपको मैंने उसको हाईलाइट किया, तो एक नई चीज लगी है, आपको लगता है कि ये फिट नहीं हो रहा है, बट इट्स रियली पैरेलली फिट। ठीक, वंदा भी सब। ये डॉक्टर कछारा साहब बोल रहे थे, ये मैं भी इनको रिकॉग्नाइज नहीं कर पाया क्योंकि इन्होंने वो LEN लिख रखा है और फोटो थी नहीं, आवाज से पहचाना डॉक्टर कछारा साहब हैं। बिल्कुल सही बात है। ये पोखरणा साहब ये कुछ कहना चाह रहे हैं। हाँ पोखरणा साहब। हाँ, मेरा ऐसा मानना है कि इसमें अपन दो पार्ट कर सकते हैं, एक तो डायरेक्ट उसका क्या है और एक क्या है कि इनडायरेक्ट उसका इम्प्लीकेशन क्या है, मतलब। तो मैंने एक लेख लिखा था, ट्राइंग टू हाईलाइट द इनडायरेक्ट इम्प्लीकेशन। जो कचारा साहब, इज इट एप्लीकेशन और इम्प्लीकेशन? एक मिनट कह रहा हूँ, इम्प्लीकेशन की बात कर रहा हूँ, इम्प्लीकेशन। तो मैंने भी इसमें लिखा था, तो सम्यक दर्शन की डेली लाइफ के अंदर भी मेरे हिसाब से तो यूटिलिटी है, मतलब कि वो, मतलब क्या कहना चाहिए, मतलब ऑर्डिनरी लेवल पे भी हम चाहे तो, मेरे ख्याल से, मतलब मैंने तो एक लेख लिखा है इसके ऊपर, मतलब कि हमारे घर में संबंध है समाज के अंदर। हाँ, समस्त का मतलब होता है आत्मा। मेरे को कंप्लीट करने दीजिए, आप बाद में बोलना। मेरा ये है कि मतलब समी जी कह रही है, मैं तो उससे सहमत हूँ, मतलब क्योंकि इसमें इनडायरेक्ट जो उनका इम्पैक्ट होता है इन चीजों का, सम्यक का मतलब राइट नॉलेज। अब राइट नॉलेज कर आत्मा से जुड़ी हो जरूरी नहीं है, अपने परिवार के अंदर जो संबंध है, परिवार में, समाज में प्रॉब्लम्स आती है, उन प्रॉब्लम्स के अंदर भी हमको देखना है कि राइट कंसेप्ट क्या है और रॉन्ग क्या है। मतलब जैसे कोई एडवर्टाइजमेंट आता है, अब एडवर्टाइजमेंट में कोई कहता है कि ये चीज खाओ वो चीज खाओ, मतलब जैसे ठीक है, अब वो खाना नहीं खाना चाहिए, उसमें सत्य क्या है, मतलब। तो जो राइट नॉलेज, मतलब राइट नॉलेज का कंसेप्ट वहां पर लगता है, मतलब। अब कोई डॉक्टर आजकल कहते हैं कि आपके हार्ट की प्रॉब्लम है तो आप ऑपरेशन करा लो, जैसे ठीक है, अब वो ऑपरेशन करा रहा इसलिए कहता है कि मतलब उनको पैसे की जरूरत है, और जरूरी नहीं है कि ऑपरेशन एक्चुअली रिक्वायर्ड है। तो उसमें भी क्या है, जो राइट नॉलेज वो है, राइट नॉलेज ये है कि भाई जरूरत नहीं है, मतलब उनको पैसे की जरूरत है इसलिए डॉक्टर कह रहे हैं कि ऑपरेशन करा लो, वास्तव में जरूरत नहीं है। मतलब राइट करना जी, मेरा मैं समझाऊ, मेरा तो ये मतलब है, इसीलिए पोखरणा जी, मेरा यही मंतव्य है कि जैन दर्शन के हर सिद्धांत की सामाजिक प्रासंगिकता है, लगभग सिद्धांतों की सामाजिक प्रासंगिकता है, बस हम उसको समझें और डीपली उसको डे टू डे लाइफ में अप्लाई करें। और यहाँ चैट बॉक्स में दो जनों ने क्वेश्चन पूछा है, ये जो आठ सम्यक दर्शन के आठ अंग प्रतिक्रमण में कहाँ आते हैं, तो ये जो साधु प्रतिक्रमण है, समनिज का प्रतिक्रमण, उसमें आता है, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन है भरत जी का, है समनिज रिटर्न एनी बुक्स ऑन जैनिज्म, तो मेरी ये जो आज का लेक्चर है, उस मेरी बुक है सोशल इम्प्लिकेशन ऑफ जैन डॉक्ट्रिन, मेरा जो फर्स्ट स्लाइड था उसमें मैंने एक बुक का पिक्चर दिया था, वो मेरी PhD की बुक है, और मेरी दूसरी बुक अप्लाइड फिलोसॉफी ऑफ अनेकान, और थर्ड बुक है जैन डॉक्ट्रिन ऑफ अनेकान। कैन आई एक्सप्रेस, और अभी एक नई बुक निकलने वाली है अप्लाइड जैन एथिक्स। कैन आई एक्सप्रेस माय व्यूज? यस। देखिए, ऐसा है कि जैन धर्म में दो चीजें बताई हैं, व्यवहार ने और निश्चय ने। हम ये जितने भी बातें कर रहे हैं व्यवहार ने से, मैं आई एंडोर्स द व्यूज ऑफ कछारा साहब। देखिए, व्यवहार ने की बातें हैं, निश्चय ने की बातों में तो सिर्फ प्योर आत्मा है, कोई किसी चीज का संबंध नहीं रहता है। इसे जो कुछ भी मान्यता है, देन ओके, थैंक यू सो मच। हम जितने भी सामाजिक ये सब व्यवहार में की बात कर रहे हैं, ये सब व्यवहार नहीं है। बिल्कुल सब व्यवहार नहीं है, बिल्कुल। बस अगर आप प्रेजेंटेशन में अगर आप चाहें,
जीसी जैन साहब कह रहे हो बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैं सहमत हूँ उससे, क्योंकि निश्चय नहीं और व्यवहार नहीं है। इसका समय जैसे हम आत्मा को संसारी आत्मा को कह देते हैं बिल्कुल करेक्टरलेस है, करेक्टरलेस तो है लेकिन वेटलेस है, नॉन फिजिकल है, वो गलत है। हम जो बात कर रहे हैं वो सब फिजिकल आत्मा की बात कर रहे हैं, तो कर्म को बंधन है जो फिजिकल आत्मा में हो सकता है, प्योर आत्मा में होने का प्रश्न नहीं उठता है। तो वी शुड ट्राई टू अंडरस्टैंड बेसिक थिंग। ठीक है, मतभेद हो सकते हैं दिगंबर सितंबर में थोड़ा बहुत बात अलग है, लेकिन दर्शन में मतभेद नहीं होने चाहिए। तो व्यवहार ने निश्चय ने किस तरह से और निर्मल करते जाए, अपना बॉटम लाइन ये होना चाहिए। हम जितना भी यहाँ बैठ करके डिस्कस कर रहे हैं वो भी सब व्यवहार ने है, आप जो बोल रहे हैं वो भी व्यवहार ने है। बिल्कुल सही, सब कुछ हम जो करते हैं व्यवहार में ही करते हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही करते हैं। मैं बस यही आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि बॉटम लाइन ये होनी चाहिए कि हम अपने परिणामों को कैसे अच्छा करते जाएं। बस ये है कि इन्होंने सैद्धांतिक रूप को वो व्यवहार में किस तरह से हम उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं उसको लेकर के उन्होंने अपनी बात रखी है, तो ठीक है। उसमें ये है कि आप कहोगे कि अध्यात्म की दृष्टि से, अध्यात्म की दृष्टि से नहीं है, ठीक है, लेकिन ये व्यवहार में हम उसको कैसे नीचे तक उतार सकते हैं, पॉइंट वो है। हम अपने परिणामों को कैसे और सुंदर और अच्छा और निर्मल बना सकते हैं, पॉइंट ये है। मैं तो ये समझता हूँ, वो तो आप समझते ठीक है, लेकिन उसका शुद्ध आत्मा से कोई मतलब नहीं। हम जो बात कर रहे हैं वो भी हम व्यवहार में ही कर रहे हैं, सब शुद्ध आत्मा कहाँ है, तो ठीक है, मोक्ष में ये तो कर रहे हैं, तो वो व्यवहार की बातें हैं सब अधिकतर। चलिए साहब, बहुत अच्छे डिस्कशन रहे। और एक ये भरत टोलिया जी हैं, उन्होंने भी एक मैसेज ये चैट बॉक्स में लिखा है, आप उसे देख लीजिए, समझिए। मैंने उनको आंसर कर दिया है। नहीं, एक और क्वेश्चन उन्होंने बाद में लिखा है, मैंने उनको आंसर कर दिया है। अच्छा, ओके, आई वुड सजेस्ट नॉट टू रिप्लाई कर दिया। ओके ओके, अच्छा समनी जी, एक एक तो आप हमको अपने नवकार मंत्र का जाप करिए, वो पाठ पढ़िए, और दूसरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप होस्ट हैं अभी इसके, तो आपके कंप्यूटर में राइट में एक लीव होगा, लीव या क्लोज होगा, तो उसको आपको बंद करना पड़ेगा, क्योंकि कर सकते हो। मैं चेक करती हूँ, मैं चेक करती हूँ। आप पहले वो मंगल पाठ कर लें, उसके बाद में कर लें, उसके बाद आप वो जरा कर दीजिएगा, पहले आप मंगल पाठ कर दीजिए। हाँ, नमो अरहंतानम, नमो सिद्धानम, नमो आयरियानम, नमो उवच्छायानम, नमो लोये सब साहूनम, ऐसो पंच नमुकारो सब पाप पनासनु, मंगलानम च सब्वेसिं परमं हवै मंगलम्। सत्तारि मंगलम, अरहंता मंगलम, सिद्धा मंगलम, साहू मंगलम, केवली पन्नत्तो धम्मो मंगलम। सत्तारि लोभुत्तमा, अरहंता लोभुत्तमा, सिद्धा लोभुत्तमा, साहू लोभुत्तमा, केवली पन्नत्तो धम्मो लोभुत्तमो। सत्तारि शरणं पवज्जाम, अरहंते शरणं पवज्जाम, सिद्धे शरणं पवज्जाम, साहू शरणं पवज्जाम, केवली पन्नत्तम धम्मं शरणं पवज्जाम। विघ्नहरण मंगलकरण स्वाम भिक्षुरोणां, गुण ओलक सुमिरन किया सरे अचिंत्या काम, सरे अचिंत्या काम, सरे अचिंत्या काम। ओम अरहं। बहुत बहुत आभार समनी जी, और सभी श्रोताओं को बहुत बहुत आभार। हाँ जसवंत भाई जी, आखिरी में आप बोलिए क्या कह रहे हैं। मैं लखनऊ जा रहा हूँ, उनसे मिलूंगा। अच्छा अच्छा, शॉर्ट दर्शन समुच्चय का जो क्लास लगा है। हाँ, तो आज यहीं पर हम समाप्त करते हैं। कहाँ पे जाना मुझे? हाँ, क्या करना है मुझे? वो आपके राइट में देखिए, नीचे लाल एक वो आइकन होगा, लाल स्पॉट होगा, लाल बॉक्स। हाँ, वो लीव लिखा है उस पर। ठीक है, वो उस पर लीव लिखा है। क्या लिखा हुआ उस पर? लीव लिखा है। हाँ, लीव कर रही हूँ। हाँ, तो उसको आप लीव कर लीव करने पर वो उसके बाद एक और दूसरा और आएगा, उसके बाद एक और दूसरा आएगा, उसको भी आप क्लिक कर दीजिए। लीव करने के बाद में एक और दूसरा आएगा, उसको भी आप है जो क्लिक कर दीजिए। मुझे ना साइड में तो एंड आ रहा है, एंड एंड लिखा। हाँ, तो एंड कर दीजिए, आप एंड कर दीजिए उसको।
उसको क्लिक कर दीजिए, उसको क्लिक कर दीजिए, वहां तक कर्सर ले जा करके